रीता गुने चैनल रे आपण को स्वागत। बड़ को मन नमस्कार, छोट को मो स्नेह। आपण माने भल थे बोली आशा करछ। मी फिर भल रहे घरे रहून सुरक्षित रहून। आज चलन फिर सहज उपाय रे केनता सफा करा आइबा देखबे। इट्रे मन को बाहर कर दमा। बाहर करला परे आमे भल के के फ्रिज के सफा कर पारमा। केते मला ई जे बहुत दिन ला न देखे सफा नाही करी आज इटा सफा भी करू छे। तो आमे इट्रे मन को बाहर कर दमा सहज बा हमको सफा करबा लगी। उदा कपड़ा गुटे नमा आई फ्रिज के सब आड़े टिके सफा करमा। इधर मैला मुड़ी टिके सफा करमा। केते मैला ही जे ये बहुत दिन ला ना फ्रिज के सफा नहीं करतली। कर्मी कर्मी बोलतली केवे कोने पड़तली। आज इटा सफा करू छे। फ्रिज रो प्लग के बंद कर देबे। तापरे एक फ्रिज सफा करबे। इधर इटे के बाहर कर दमा। इधर पे बहुत मोला ही जे इधर बाहर करी भी लगे हवा। इधर देखुन केते मोला ही जे इधर के भी हमें सफा करी पूरा नुआ कर दमा। इधर में गरम पानी नहीं जाए आउ लिक्विड न बर्तन माजबार लिक्विड न मन। तो इटा मुई शैम्पू व्यवहार करू छे। जेन से भी शैम्पू नहीं पारबे कि सरफ नहीं पारबे हंता किसी न बहुत मोला है तो मुई टिके बेसी नहीं यूज है। आज देखे भल करी मिसई देबे। इधर इधर साफा करबे। भितरे भितरे कितने मोला रही छे। ये सब साफा करबे भीतर के हाथ पसे देकरी। करिए मझी मझी बहुत मैला रही सीन।
साफा मला इचे साफा करमा एटाके फ्रिज रा प्लग के बाहर कर देबे और सफा करबे फ्रिज के आधा घंटा घंटे तक फ्रिज के बंद कर देबे तापर एके सफा करबे इन जहाँ भी बरफ जमी थिबा पानी इकरी बाहरी पड़बा हमको सुविधा है सफा करवार लगी। ये देखो ई लेखाटा जेते वर्ष आपन फ्रिज रे वारंटी थिबा हेते वर्ष तो ई लेखा देखे साइती के रखी थिबे जदी देखे साइती के ना रखले यदि भाई बुरा कर देले पहले आपन वारंटी समय रे आसबे यदि के देखबे यदि नहीं थिबा बोले आपन वारंटी रे पीरियड सर्विस नहीं करो का करी कि थोड़े हमर फ्रिज खराब हेतला मोर फ्रिज रो वारंटी है 10 बरस तो 6 बरस हो गला न मोर फ्रिज के तो आई मझे फ्रिजटा खराब होता बेले से आज्ञा घरे कहले ई देखे साइती रखी 10 बरस तो 10 बरस भितर जब किसी फ्रिज काण है बेले आम फ्री रे सर्विस दे पारमु ई लेखा थिले बोली हेतिर लगी आपण माने भी ई लेखा के आपनकर वारंटी बरस थिबार तक ये लेखा के रखिदेबे। ये तो शैम्पू सफा करतला ऐसी निका उदा कपड़ा रेटे के बल्कि पुछमा इधर कोण मन को भी मला थी कोण मन को भी एटा पुछमा सूता कपड़ा गुटे नेबे सूता कपड़ा नेले काना कि सुविधा आसी पुछबार लगी तेरकट कपड़ा ने नेबे तेरकट कपड़ा रे भलकरी पुछी ना हुए इधर कोण मन को भी मैला मन टिके रही थी सब सफा करदेमा सब बोले आम खाबार पीबार जिनिस मैंने रखसु ये भल कि मास को थरे कि 15 दिन थरे आम फ्रिज के सफा करवा कथा ସେଇଟା साफा करबी बोला ये साफा हो जावा सब आड़े मैंने भल कि थे मैला मैंने जमी कोला हो गरम पानी नेबे और चामुचे बेकिंग सोडा बा मीठा सोडा नेबे आईटी पकई देबे ये आम फ्रिज के सफा करमा डेरी सोडा पानी थी ये फ्रिज के भल के आम सफा करमा ये सब कोणा कोण दी सब से मैला मैंने कौन मन को ये सब सफा करमा तले तले थी बहुत मैला थी ये भीतर के अंदर सफा करबे बहुत मैला मैंने थी खाबार पीबार जिनिस मैंने रखासी तो फ्रिज के आम साफ सुथरा के रखवा कथा देखो पूरा हमर फ्रिज पूरा चमकी गला नुआ मिता दिसुचे पूरा मैला मैंने सब सफाई गला
कोण मन के भी सफा कर दमा। ताकि आगो शैम्पू रे सफा करा हेतला वाले सिनिका सोडा पानी रे सफा करमा भल की सबड़ दमा। फिर कपड़ा गुटे अलग कपड़ा गुटे धरमा आई ताके सफा करमा धुली धुला के जमी थी। धुली धुला जमी थी से सफा कर दमा। उदा कपड़ा धरबे ने सुखा कपड़ा थी देखे सफा करबे। कारण ये धुली धुला थी तो फ्रिज थी आगो सफा करमा सुखा सुखा कपड़ा गोटे धरमा सूती कपड़ाटे ये कपड़ा गोटे नहीं सुखा कपड़ा गोटे ये सब बाली बुला जहाँ टे सफा करदेली न ऐसी गाईटा के फेर गोटे ये कपड़ा फिकी देमा आ गोटे भल कपड़ा धरिकी कोल्ड ड्रिंक सफा करमा। से कपड़ा बोला डस्ट लगी बोले स्क्रैच हो बोला अलग कपड़ा गुटे ने तार बॉडी के सफा करेंगे। पूरा सफा हो गला कलिन सफा करबे बॉडी के सरफ फरफ की शैम्पू शैम्पू की बॉडी के सफा नहीं करबे भल ना दिसे आ तार शाइनिंग फिर ना से कलिंग रे आसी केते गुडिया शाइनिंग दउचे आ बॉडी खराब हो जावा फिर कलिंग देख सफा करबे। ये सफा कर दे ये सेटिंग करे लगामा। देखुन फ्रिज पूरा केते सफा टाइम दे दे छे देखुन देखि पारथुबे केते पूरा सफा ही केते मोला हितला पूरा सफा ही नुआ बलिया पूरा देखा होचे। आपण मन को मोर वीडियो यदि भल लागला बोले लाइक करबे शेयर करबे कमेंट करी कहबे केनता लागला जे आ सब्सक्राइब कर देबे। यदि के यदि नुआ छने बोले सब्सक्राइब कर देबे बेल आइकन के चिपे देबे ऑल के चिपे देबे मैं जहां भी वीडियो बनामी आपण मनकर पास के जीवा मते भी भल लागबा कि मोर वीडियो बनाउछ लोग देखुछ लाइक करूछ सब्सक्राइब करूछ बोली कि आबे भी नुआ नुआ वीडियो बनामी आ अपलोड करमी मोर चैनल थी।